एक माँ को कई सालों बाद माँ बनने की खुशी मिलती है, लेकिन जब डिलीवरी का वक्त आता है तो डॉक्टर कहते हैं हम सिर्फ एक को बचा सकते हैं, या तो आपको या आपके बच्चे को। माँ कुछ सेकंड सोचती है और फिर मुस्कुराकर कहती है, मेरे बच्चे को जन्म दे दीजिए, मैं उसके बिना जीकर क्या करूंगी। डॉक्टर फिर भी समझाते हैं, आप सोच लीजिए, बच्चे के जन्म के बाद आपको बचाना असंभव होगा। लेकिन माँ का जवाब वही रहता है, कोई बात नहीं, मैं अपने बेटे को जीवन देकर जाऊंगी। डॉक्टर ने ऑपरेशन किया और बच्चा इस दुनिया में आ गया। माँ ने अपने बेटे को गोद में लिया, प्यार किया, माथे को चूमा और बस 10 मिनट बाद इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। डॉक्टर भी भावुक हो गए, पूरी हॉस्पिटल में सन्नाटा छा गया। जो भी इस घटना को सुनता वो उस माँ को सलाम करता। यही वजह है कि माँ को भगवान का स्वरूप कहा जाता है। एक ऐसा प्यार जिसे नापा नहीं जा सकता, एक ऐसा बलिदान जो शब्दों से परे है। और हाँ दोस्तों, सेलिब्रिटीज को तो हर कोई लाइक सब्सक्राइब करता है। चलो देखते हैं अपनी माँ के लिए हमें कौन लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करता है।